यदि आप प्रेग्नेंट है और सर्दी का सीजन चल रहा है और आप डॉक्टर दूर है, आप डॉक्टर के पास नहीं पहुंच पाते, तो आपको इमरजेंसी केस में आपकी प्रेगनेंसी में आपके पास ये चीज़ें अवश्य होनी चाहिए। तो देखते हैं वो कौन कौन सी चीज़ें हैं जो सर्दी जुकाम में काम आती है, जो साइड इफेक्ट बिल्कुल भी नहीं करती। तो पहले से आप परचेस करके अपने घर में जरूर रखें। जब डॉक्टर दूर है या रात का समय है और आपको सर्दी जुकाम हो गया है, तो ये हमें डॉक्टर ने ही दिए हैं, इससे कोई साइड इफेक्ट नहीं हो सकता, तो आप अपने पास जरूर ये लेके रखें। मोमोफिट का है, मोमोफिट का नोजल स्प्रे है मोमोफिट का। और आपको सर्दी जुकाम हो गई है, सांस लेने में दिक्कत हो रही है, तो ये नोजल स्प्रे है। ये ऊपर का केप दिया हुआ है, इसको निकालना है और 2 बार आपको सर्दी में यहाँ पे पुश करना है नाक में और सांस को ऊपर खींचना है। आपको लेटे लेटे बिल्कुल भी ये नहीं डालना है। तो इस प्रकार से मीन्स जैसे आप स्प्रे करोगे वैसे आपको सांस इनहेल करनी है, वैसे ही दूसरे नोज में भी करना है। सांस को इनहेल करना है और 5 मिनट तक ऐसे बैठे रहना है और लंबी गहरी सांस लेते जाना है। तो आपकी जो सांस जो रुक रही है, सांस नहीं ले पा रही है और छींक आ रही है, आपकी आवाज नहीं निकल पा रही है, तो आपकी नोजल इससे एकदम साफ हो जाएगी और आपको लगेगा भी नहीं कि आपकी सर्दी हुई थी या गला बैठ रहा है आपका। तो ये नोजल स्प्रे है मोमोफिट का, तो ये आप जरूर अपने पास खरीद के रखें इमरजेंसी केस में। इसकी लिंक मैं अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी यदि चाहो तो आप। और इसकी भी वारंटी है और ये 3 ईयर तक आप इसे यूज़ कर सकते हैं। वैसे तो ये जब प्रेगनेंसी तब परचेस करोगे तभी आपका यूज़ हो जाएगा। इसके बाद है ये देसी इलाज है, जो आप अजवाइन और लौंग और जो कपूर होता है उसको सेक के पोटली में बांध के खुशबू लेते रहते हैं, ताकि आपके लंबी गहरी सांस से आपके फेफड़े में ऑक्सीजन पहुंच जाए और आपकी खांसी सर्दी में सुधार आ जाए। तो यदि आपके पास समय नहीं है तो ये खांसी की औषधि है, हनीटस नाम है इसका, हनीटस डाबर की है, हनीटस नाम है। तो इसमें इंग्रेडिएंट जो मिले हैं तुलसी, मुलेठी, बनाप्सा और अदरक मिला हुआ है। तो आप इसे 3 बार या 2 बार ले सकते हैं, 3 बार या 2 बार इसका प्रयोग कर सकते हैं। पर याद रखें कि इसे पीने के बाद आपको पानी आधे घंटे तक नहीं लेना है, और लेना भी है यदि आपको लग रहा है कि ये मीठी है, गले में जा रही है, तो खांसी आ रही है, तो आपको ऐसा लग रहा है तो आप फिर गुनगुना पानी ले सकते हैं इसके बाद। तो इसमें अदरक, मुलेठी, तुलसी सब मिला हुआ है, तो ये भी साइड इफेक्ट नहीं करेगा। तो प्रेग्नेंट लेडीज के बाद ये हमेशा होनी चाहिए। और जिसकी गर्म तासीर है वो भी ले सकता है, गर्म तासीर वाले भी इसे ले सकते हैं। यदि ज्यादा दवाइयां उन्हें सूट नहीं कर रही तो ये भी ले सकते हैं। और यदि इससे भी आराम नहीं हो रहा है और रात में आपको खांसी आ रही है, तो ये है नेबुलाइजर। ये है नेबुलाइजर। नेबुलाइजर हमने मशीन बुला के रखे है इमरजेंसी केस में। ये मशीन आई हुई है नेबुलाइजर की। अब इसमें 2 प्रकार के मास्क हैं आपके पास। एक तो ये बड़ा मास्क है और एक ये छोटा मास्क है। मीन्स आपको प्रेगनेंसी में काम तो आता ही है, लेकिन जब आपकी डिलीवरी होती है तो ये बेबी को भी यदि सर्दी जुकाम हो रहा है तो आपको डॉक्टर के पास जाने की बार बार जरूरत नहीं है, नेबुलाइजर से काम हो जाएगा। लेकिन एक बार डॉक्टर के पास जाना इसलिए जरूरी है कि जो दवाई देंगे, जो वाटर देंगे इसमें डालने का, वो लिक्विड मिला के आपको नेबुलाइज करना है अपने को और बेबी को। तो इसका यूज मैं बता देती हूँ आपको। दवाइयाँ तो वो एडवाइस करेंगे तभी आपको लेके आनी। ये प्लग दिया हुआ है, आप इसमें लगा देंगे ये प्लग, और यहाँ से पाइप निकल जाता है, इसे यहाँ लगाएंगे। और जो दवाई है आपकी ये केप में डलेगी दवाई, और इसके ऊपर एक ये दिया हुआ है, ये आप फिट कर देंगे इसमें, और इसके सहारे से आप इसे इस प्रकार से इसका यूज करेंगे। दवाई आपकी ये केप में आ जाएगी। यहाँ पे एक होल दिया हुआ है, इसके थ्रू ये ऊपर आएगी। इसको ये पोर्शन को ऊपर रखना है, ये नीचे रहेगा, और इसको ऐसे लगा लेना, पैक करके पूरा लगा लेना है। और इसमें एक बटन दी हुई है, ये बटन है ऑन ऑफ की, वहां से प्लग लगा लोगे आप और इसे चालू कर दोगे यहाँ से। तो दवाई जो है यहाँ पे जो केप में डली हुई है, ये दवाई होते हुए ये आ जाएगी। जब ये आप लगाओगे मास्क तो आपका मुंह भी खुला होना चाहिए और आपको नाक से गहरी गहरी लंबी सांस लेनी है। कम से कम ये प्रक्रिया आपको दिन में 3 बार करनी है, और जब नेबुलाइज करोगे तो वो 5 या 8 मिनट का समय आपको एक बार भी लगेगा। इसे लगाने के पहले और लगाने के बाद आप डेटॉल, गुनगुने पानी में डेटॉल डाल दें और इसे वॉश करके रख दें। इसे आप वॉश करके रख सकते हैं। और ये जिसमें दवाई डली थी है, इसे भी आप चाहो तो गुनगुने पानी से धो के आप रात भर सुखा सकते हो, फिर नेक्स्ट डे आप इसका यूज करते हो।
तो आप प्रेग्नेंट हैं तो जरूर ये 2-3 सामग्री जो मैंने आपको बताई ये मेडिसिन, ये आप जरूर अपने पास इमरजेंसी केस में परचेस करके रखें। एक तो हनीटस वाला ये सायरफ है खांसी की ये, और मोमोफिट का नोजल स्प्रे ये, और नेबुलाइजर, तो ये आपके पास होना चाहिए। और आप जब इसका यूज़ करेंगे तो आप जरूर बताएं कमेंट्स में कि आपको कितना आराम हुआ, कितना रिलीफ हुआ इससे। थैंक यू गाइज, ओके, बाय बाय।